मेरे प्यारे दोस्तों, यहाँ पर ये प्यारी सी बीवी घर में आकर लाइट चलाती है, लेकिन लाइट काम नहीं करती है। तो ये प्यारी सी पत्नी निराश हो जाती है। जब यह बात ये अपने प्यारे से पति को बताती है तो पति लकड़ी से एक कमाल की चिड़िया वाली लाइट बनाता है, जिसे देखकर आप भी एकदम दंग रह जाएंगे। इससे पहले अगर आपका जीवन साथी भी आपकी हर इच्छा को पूरी करता है तो वीडियो को लाइक करें और अपने प्यारे जीवन साथी का नाम कमेंट में बताएं। अब देखिए इस प्यारे से पति ने कितने कमाल की चिड़िया वाली लाइट बनाई है, जिसे देखकर ये प्यारी सी पत्नी बहुत खुश हुई और इसे देखकर मेरे व्यूअर्स ने